दोस्तों, अगर आप सोते समय खर्राटे मारते हैं तो इस समस्या को दूर करने के लिए कुछ घरेलू उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जरा ध्यान से सुनिएगा। अगर आप सोते समय खर्राटे मारते हैं जिससे आप भी परेशान होते हैं और आपके आसपास वाले भी परेशान होते हैं, तो इस समस्या का इलाज यह है कि आप इलायची को गर्म पानी में मिलाकर खाइए, जिससे आपके खर्राटे मारने की समस्या दूर हो जाएगी और आपको अच्छी नींद भी आएगी। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको आज का ये इंटरेस्टिंग फैक्ट? हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।